हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप सब अच्छे ही होंगे, अच्छे से प्रिपेयर भी कर रहे होंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं कि ऑनलाइन जो कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम होता है ना, वहाँ पे कभी कभी कुछ कुछ एग्ज़ाम में ये रिक्वायर्ड होता है कि स्पीड टेस्ट। तो मेरी जो टाइपिंग स्पीड है ना, वो बिल्कुल घटिया है। मुझे तो कुछ स्पीड पे कोई टाइपिंग नहीं आता। तो इसलिए मैं प्रैक्टिस स्टार्ट किया। आज थर्ड डे है, तो गूगल में मैं सर्च करती हूँ ऑनलाइन स्पीड टेस्टिंग, तो एक पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे आज थर्ड डे है, तो पहला जो दिन था ना, वहाँ पे यहाँ 13 वर्ड टाइप किया था। वर्ड पर मिनट ये स्पीड है। तो यहाँ पे फर्स्ट डे में 13 था, सेकेंड डे में यहाँ पे 19 था, और आज थर्ड डे है, यहाँ पे 21। स्पीड थोड़े थोड़े इंक्रीज़ हो रहा है। यहाँ पे ये देखो, स्पीड 21 वर्ड पर मिनट, तो थोड़े थोड़े इंक्रीज़ हो रहा है स्पीड। डेली मैं एक बार करती हूँ, आज थर्ड डे है। तो आप भी गवर्नमेंट का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप भी ये प्रैक्टिस कर सकते हो। इस थोड़े थोड़े करके स्पीड इंक्रीज़ हो जाएगा, और इसका जो स्पीड वो एक दिन में नहीं आता है, तो धीरे धीरे करके ही ये आता है। तो इसलिए पहले से प्रैक्टिस करोगे तो एग्ज़ाम टाइम तक बहुत बेनिफिट हो जाएगा। तो मैंने एक न्यू चीज़ ट्राई किया, तो सोचा था कि आपके साथ शेयर कर दूँ, तो इसलिए मैंने एक वीडियो बना लिया। तो ठीक है, चलो, गुड बाय।